नमस्कार दोस्तों, आज I555 की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज देखिए हमारे पास ये सेट आया हुआ है I20 का, जो मैग्ना और स्पोर्ट्स में लग के आता है। इसमें प्रॉब्लम आती है कि बंद हो जाता है। आइए अब इसे रिपेयर करते हैं। और आप ऐसे ही किसी भी सेट को ऑल ओवर इंडिया से रिपेयर करवा सकते हैं। आइए अब इसे ऑन करते हैं और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए अभी ये ऑफ है, इसमें कुछ भी दबाएंगे आप नहीं चलेगा। आइए अब इसे रिपेयर करते हैं। A few moments later. आप किसी भी स्टीरियो को ऑल ओवर इंडिया से रिपेयर करवा सकते हैं। स्टीरियो रिपेयर करवाने के लिए आप हमें कोरियर कर सकते हैं। कोरियर के लिए आप डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। आइए ये I20 वाला सेट जो है मैं आपको दिखाता हूँ, हमने रिपेयर कर दिया है। ये देखिए, ये दिखने में कुछ अंदर से ऐसा होता है। किसी भी सेट को हम खुले में इसलिए चेक करते हैं कि अगर उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो वो सॉर्ट आउट हो जाए पहले ही। अब आइए इसे पैक करके मैं आपको फाइनल टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। अब आइए इसे पैक करते हैं। आइए मैं दिखाता हूँ, ये सेट हमने पूरा रिपेयर कर दिया है। ये देखिए, ये इसका आता ना वारंगल जिलों का स्थान रहा। मणिपुर स्वास्थ्य विभाग ने राज्य के लोगों को सलाह दी है कि वे विदेशों। साथियों, हमारे यहाँ कहा गया है, सर्वम आत्मवशम सुखम। अब आप इसमें कुछ भी चला सकते हैं। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमारा हौसला बढ़ाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।